Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. तो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं फिर एक बार मेरे टेक्निकल प्ले गेमर में। मैं आज आपके लिए फिर से लेकर आ चुका हूं दोस्तों एक गेम जिसे खेलकर आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने गेम की तरफ। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों, ये एक रेसिंग गेम है। इसे खेलकर आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेस। तो देखिए दोस्तों, आपने पहले ऐसे ग्राफिक्स का गेम अपने फ़ोन में नहीं खेला होगा दोस्तों। ये गेम मुझे अस्फाल्ट 9 से भी अच्छा लगता है। तो दोस्तों देखिए, ये गेम के ग्राफिक्स बहुत ही बढ़िया है। ये गेम पहले पेड़ था दोस्तों, अभी इसे फ्री कर दिया गया है। तो सोचिए दोस्तों, ये गेम पहले पेड़ था तो कैसा गेम होगा आप तो सोच ही सकते हैं। मगर इस गेम को खेलकर दोस्तों आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो देखिए दोस्तों, आप इसमें अकेले नहीं हैं, दुनिया के कई सारों लोगों के साथ आपको ज्वाइन करके खेलना पड़ेगा इस गेम को। सबसे आगे जाकर आपको रेस कंप्लीट करना है दोस्तों। इस गेम को खेलकर आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों मैं आज आपके लिए लेकर आ चुका हूँ एक गेम जिसे खेलकर आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो इस गेम के ग्राफिक्स देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है। मैं आज आपके लिए लेकर आ चुका हूँ ये गेम। अगर ये गेम आपको पसंद आए दोस्तों तो इसकी डाउनलोड लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। मगर इस गेम के ग्राफिक्स बहुत ही मुझे अच्छे लगते हैं दोस्तों। इस गेम को मैं रोज़ डेली खेलता हूँ दोस्तों। मैं वीडियो ये आपके लिए बना रहा हूँ दोस्तों। ये गेम मेरी फेवरेट है दोस्तों। अस्फाल्ट 9 से भी ये गेम मुझे अच्छी लगती है, मैं लाया हूँ आज आपके लिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें। और इस गेम की लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों आपको तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों। मैं डेली लगातार ऐसे वीडियो नए गेम्स के बारे में बताता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।